नमस्कार जी। आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। आपको सीने में कब्ज जम जाता है, अस्थमा की शिकायत है, रात में स्नोरिंग होती है, खर्राटे आते हैं, तो एक उपाय है दोस्तों। 2 गिलास पानी में मॉर्निंग में खाली पेट 2 गिलास पानी में 10 पत्ती रामा तुलसी की डाल दीजिए, 2 तेज़पत्ता और 1 स्टिक दालचीनी और 4 लौंग डाल करके उसको इतना पकाएं कि वो पानी 1 गिलास रह जाए। फिर उसमें क्या करिए, 1 चम्मच गैस से उतार लीजिए, फिर 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच मुलेठी पाउडर मिक्स करके सुबह खाली पेट पीजिए। इन सब चीज़ों में आराम आएगा दोस्तों। देखते रहिए सुनीता की आयुर्वेदिक दुनिया, और फेसबुक पे मेरे पेज हैं महेश कुमार अग्रवाल और अथर्व आयुर्वेदा, फॉलो कीजिएगा और लाइक और शेयर कीजिएगा। थैंक यू। कोई प्रॉब्लम हो मेरा व्हाट्सएप नंबर नोट कर लीजिए, 7651896015, ओनली मैसेज। थैंक यू।